पायल, उधार की खुशियों से जिंदगी को कभी खुशहाल नहीं किया जा सकता, इसलिए अच्छा होगा कि तुम यहां से चली जाओ और फिर कभी समीर की जिंदगी में आने की कोशिश मत करना। नहीं डैडी, ऐसा मत कहिए। मैं समझ गई हूं कि आप मुझे आने से क्यों रोक रहे थे। तेरे आने से शादी का माहौल खराब हो जाता ना। लेकिन डैडी मैं क्या करूं? मैं मजबूर थी। मेरी मांग तो पहले ही सुनी हो चुकी है और अब कुछ दिनों में मेरी खोद भी सुनी हो जाएगी। लेकिन मैं अपने बच्चे को इस तरह तड़प तड़प के मरते हुए नहीं देख सकती थी। ये तुम क्या कह रही हो? हाँ समीर जी, बिल्कुल सही कह रही हूँ। मेरा बच्चा अब बस 6-7 महीनों का ही मेहमान है। छोटी सी जिंदगी में मैं उसे ये नहीं बताना चाहती कि उसके डैडी अब इस दुनिया में। लेकिन आप चाहे ना तो मेरा बेटा अपने बाकी की जिंदगी खुशी-खुशी बिता सकता है। हाँ, अगर आप लोग चाहें, तो ऐसा कर सकता है। लेकिन मैं उसका डैड नहीं हूँ। मैं जानती हूँ कि आप उसके डैडी नहीं हैं, लेकिन मैं उसे कैसे बताऊँ कि आप उसके डैडी नहीं हैं? वो तो हर वक्त यही जिद किए रहता है कि अगर अपने डैडी से नहीं मिलूंगा नहीं काम का। क्या करूं? समीर, क्या तुम थोड़े दिन चिंटू के लिए रणवीर बन सकते हो? डैड, ये कैसे हो सकता है? समीर जी, आज एक माँ आपसे अपने बच्चे की खुशियों की भीख मांग रही है। आप मुझे निराश मत करिएगा, लेकिन बस 5-6 महीनों की तो बात, फिर वो आपको कभी परेशान नहीं करेगा वो। परेशान नहीं कर। बहुत अच्छा बच्चा है।
ठीक है, मुझे थोड़ा वक्त दीजिए ताकि मैं अपनी फैमिली से बात कर सकूं। नहीं समीर, ये फैसला लेने का हक सिर्फ स्वाति का है और स्वाति जो भी फैसला करेगी हम सबको। स्वाति, तुम्हें रणबीर में समीर नजर आ रहा था और चिंटू को समीर में अपने पिता रणबीर नजर आ रहे हैं। शिकवा करो किसी और से क्या, अगर आज समीर का वजूद इस दुनिया में है मेरी दुश्मन, तो सिर्फ रणबीर की वजह से। कभी छूटे ना पिया का आंगन, कभी छूटे। डैड ने रणवीर समझकर समीर का इलाज किया था। कब मैं एक आदमी की पहचान में जीऊंगा? ये दौरी जिंदगी, दो दो डैड, दो दो बीवियां और दो दो जिम्मेदारियां, पता नहीं क्या सही है क्या गलत। दिल में कई सारे ख्याल आ रहे हैं और सारे ख्यालों में सही सिर्फ एक है। कभी छूटे ना पिया का आंगन। बहू ना हुई जैसे राज रानी हो गई, जो फैसला देंगी मानना पड़ेगा। हमने ये फैसला किया है कि चिंटू अब हमारे साथ रहेगा। बालजी, आप एक माँ हैं और माँ की ममता एहसान की नहीं बल्कि सम्मान के काबिल होती, ये कभी नहीं सुधर सकती। आप कल चिंटू को यहाँ ला सकती हैं। बेटा, मुहूर्त का समय निकला जा रहा है। बेटा फेरे शुरू करो।
मंगल मांगल्य शिवे सर्वाद साधिके शरण्ये त्र्यंबकं गौरी नारायणी नमोस्तुते। वाह समीर, क्या किस्मत पाई है। लोग अपनी एक चाह तो हासिल नहीं कर पाते, बस तुम्हारी लाइफ लाइफ में तो तीन तीन है। जब जब तुम्हारी शादी होती है हमेशा हमेशा दो तीन लड़कियां टॉक टॉक कर रही होती। आज से आप दोनों पति पत्नी हुए। खुश रहो, जीते रहो, सदा सौभाग्यवती रहो। बस बस, जीते रहो मेरे बच्चों, सदा खुश रहो। ईश्वर ने आज मेरी सारी मुरादें पूरी कर दी। जीते रहो। कैसे तुम्हारा शुक्रिया अदा करूं बेटा? आप मेरे डैड हैं। और बाप कभी अपने बेटे को थैंक्स बोलता है? अभी पता है क्या हुआ? फिर उस राजकुमार ने उस परी को अपनी कार में बिठाया और फर से उसके डैडी के घर पे जाके रोक दी। उसके डैडी अपनी परी को देखकर इतने खुश हुए कि उन्होंने उस राजकुमार से अपनी परी की शादी कर दी। माँ, उस राजकुमार ने कौन सी ड्रेस पहनी थी? उस राजकुमार ने, हाँ, उसने ब्लू कलर का कोट और व्हाइट कलर की पैंट पहनी थी। माँ, वो तो आज डैड ने भी पहना था। माँ, वो जो डैड के सामने खड़ी थी वो बिल्कुल परी जैसी लग रही थी ना? हाँ चिंटू बेटा, बहुत रात हो गई है, अब आप सो जाइए। माँ, मुझे डैड से मिलना है। हाँ बेटा, हम एक काम करते, हम कल सुबह उनसे मिलने चलेंगे, ठीक है? नहीं माँ, मुझे आज उनसे मिलना है। चिंटू, डैडी अभी बिजी होंगे ना, वो आपसे नहीं मिल पाएंगे। हम कल सुबह उनसे मिलने चलेंगे। आई प्रोमिस माँ, मैं उन्हें कभी तंग नहीं करूँगा। मैं उन्हें चॉकलेट लाने को भी नहीं बोलूँगा। अब मैं उन्हें ये भी नहीं बोलूंगा कि मुझे कहानियां सुनाए। चिंटू, आपको पता है ना, भगवान ने कुछ रूल्स बनाए हुए हैं। उन्होंने रात बनाई है कि हम आंखें बंद करके सो जाए। अब बेटा, हम भगवान के बनाए हुए रूल्स को तो नहीं तोड़ सकते ना? हाँ, लेकिन माँ, मुझे डैड की बहुत याद आ रही है।
कुछ नहीं स्वाति, स्वाति जब हमारी पहले शादी हुई थी तो क्या तुम जमीन पर सोई थी? क्या हुआ स्वाति? आप पिछली बातों को भूल क्यों नहीं जाते? कमाल है स्वाति, कभी कहती हो भूल जाओ, कभी कहती हो याद करो। लो भूल गया। अब शादी की है तो पत्नी का ऑर्डर तो मानना पड़ेगा। लगता है अब ता उम्र तुम्हारा ऑर्डर मानना पड़ेगा। क्यों? ताकि जिंदगी भर तुम्हारी मुस्कुराहट क्यों ही बनी रहे। शादी से पहले सोचा तो था, इधर उधर दिल, इधर उधर दिल होता तो था। छोटे